Hello, good morning students. How are you all? I hope all of you are good. So once again we will start our topic with our data handling. Okay, we were doing the chapter data handling, chapter number 5. And in this chapter already we have completed our first and second exercise. And today we will start our third exercise. Okay, so in first and second exercise what we have done beta? In data handling, in the first exercise I have told you about the what is data. Okay, how will you represent data graphically? So you can represent many types like pictograph, bar graph, double bar graph, histogram is given. After that, in second exercise you have done circle graph or pie chart. Okay, how will you draw the data, how will you represent, how will you put your data in the circle graph, how will you represent in the circle graph or pie chart. Okay, in third exercise we will do chance and probability. Okay, and I have already told you about how will you draw the angle in the circle graph, how will you draw in the pie chart with the help of your compass and your protractor. Clear? So like that you have to complete your first and second exercise, and today we will start our third exercise. And in the third exercise, we are doing chance and probability. So in the chance of probability, first of all, two things are important. First one is outcome and second one is probability. Okay. First one is outcome and second one is probability. So first of all, you have to know about the what are the outcomes and what is the probability. How will you find out the probability of any event? So simply with the outcome. Outcome means chance of happening or coming any event. Okay. For example, if you have any dice and you are throwing the dice. So what is the chance of coming the number 6? So it will be 6 only, because if you are throwing a dice and the chance, what will be the chance of coming 6? So it will be 1 time. Okay, so like that, if for example you are throwing a coin, okay, so what is the probability, so what are the outcomes? Okay, so means chance of happening or coming the events. So jab aap ek sikka uchhalte ho to kya kya probability, kya kya chances hai, kya kya outcomes ho sakte hain? To head ho sakta hai, tail ho sakta hai. For example, if you have any coin, and coin mein kaun kaun si sides hoti hai, one is head and second one is tail. So both, ya to head aayega ya kya aayega, tail aayega, both are the outcomes. Okay, so these are the outcomes. So chance of coming an event, happening or coming any event. So like that, for example, if you have any coin, two coins, okay, if you have two coins and you are tossing a coin together, okay, so what is the chance of coming, what are the outcomes, okay, what will be the outcomes? So what are the outcomes? So outcomes can be in both, on the both the coins, it can be head and head in both the coins, one can be head, one can be tail, one can be tail, one can be head, and both can be both can be tail. Okay, so like that, all these are called the outcomes. Outcome means total number of chances of coming any event. So these are called the outcomes. And probability, when you are finding the probability of an event, so probability will be number of favorable cases divided by total number of outcomes. Okay, so number of favorable outcomes or divided by total number of outcomes, or you can say number of favorable cases divided by total number of cases. Clear? So like that. So these two things are very important. You have to know about the outcomes. How will you find out the outcomes? How will you find out the probability of any event? So first of all, you have to know about the outcomes. So outcomes बेटा कैसे होते हैं? Outcomes मतलब जब किसी भी चीज के होने के क्या क्या chances हैं, क्या कौन कौन सी चीजें आ सकती है. For example, यदि सिक्के को उछालते हैं, एक सिक्के को, तो क्या क्या चांसेस है, क्या क्या थिंग्स आ सकती है? तो हेड आ सकता है, टेल आ सकता है, दोनों मिलके क्या हो गए, वन हेड और टेल. ओके, हेड कोमा टेल. सो दीज आर द आउटकम्स. टू सिक्के उछालते हैं तो ये साथ एक साथ, ठीक है, तो ये चांसेस हैं आने के. सो दीज आर द आउटकम्स. एंड वेन यू आर फाइंडिंग द प्रोबिलिटी, सो फॉर एग्जाम्पल इफ यू आर टॉसिंग अ कॉइन, सो हेड आने के क्या चांस है? सो हेड आने का क्या चांस है बेटा? वन चांस है. इफ यू आर टॉसिंग वन टाइम, सो हेड कितनी बार, फॉर एग्जाम्पल आपने एक सिक्का उछाला फर्स्ट टाइम, और क्या आया, फॉर एग्जाम्पल टेल आया, हो सकता है फर्स्ट टाइम टेल आ जाए, हो सकता है ना आए, ठीक है, हो सकता है फर्स्ट टाइम हेड आ जाए. तो हेड आने के चांस क्या होंगे? वन. एंड टोटल नंबर ऑफ केसेस, आउटकम्स क्या होंगे? हेड और टेल, इसका मतलब क्या होंगे? टोटल टू. सो दिस वन विल बी द प्रोबिलिटी ऑफ when you are throwing a coin, so what is the probability of coming head? Clear? So this is the this is the outcomes and probability. How will you find out in this question, in this exercise, that we will complete through the questions and examples. So you can see first question, it is given, list the outcomes you can see in these experiments. Spinning a wheel. A wheel is given in your question. You can see in your first question, a wheel is given, and if you will spin a wheel, so what are the outcomes? यदि आप wheel को, wheel ये बेटा wheel है, wheel में एक देखो एक mark सा बना होता है,
जब आप उसको क्या करते हो, स्पिन करते हो, तो वो कहीं ना कहीं आप जाके रुकते हैं, तभी तो आपको पता चलता है कि ये वाला पॉइंट आया है, ये आया, बी आया, सी आया, डी आया, इतना नंबर है, नंबर भी हो सकते हैं, ठीक है, कुछ भी हो सकते हैं। तो उसमें क्या होता है, ये एक मार्क से बना होता है, ठीक है, वो मार्क जहाँ भी रुकता है हम उसी से पता चलता है हमें कि हाँ हम यहाँ पर पहुँचे हैं, जब हमने एक स्पिन को क्या किया, स्पिन किया। तो ये क्या कह रहा है इसमें, फर्स्ट क्वेश्चन में, लिस्ट द आउटकम्स यू कैन सी इन दीज एक्सपेरिमेंट्स स्पिनिंग अ व्हील। जब आप एक व्हील को स्पिन करोगे, अब व्हील उन्होंने पहले ही दिया हुआ है क्वेश्चन में, ये व्हील है और इस व्हील में ये सारे आउटकम्स हैं ए बी सी डी ए, और ये इसका मार्ग है, ठीक है। तो जब आप उसको स्पिन करोगे तो क्या क्या आउटकम्स आ सकते हैं वो आपको बताने हैं, ठीक है। तो कौन कौन से आउटकम्स आ सकते हैं जब आप व्हील को स्पिन करोगे, तो जो जो आउटकम्स उसके ऊपर गिवन है व्हील के ऊपर, सो कौन कौन से गिवन है बेटा, ए आ सकता है, बी आ सकता है, सी आ सकता है और डी आ सकता है। अगेन भी दोबारा ये आएगा, लेकिन है तो वो ए ही ना बेटा, सो वो वन टाइम ही काउंट होगा, क्योंकि उसकी वो किससे रिप्रेजेंट है, रिप्रेजेंट तो ए से ही है ना, तो उसको हम दोबारा काउंट नहीं करेंगे, वो वन टाइम ही रिप्रेजेंट, वन टाइम यू विल राइट ओनली, ओके। सो क्या क्या आ सकते हैं, कौन कौन से चांस, क्या क्या आउटकम्स होंगे, ए हो सकता है इफ यू विल स्पिन, सो हो सकता है इधर रुक जाए तो क्या आएगा ए, इधर रुक जाए तो क्या होगा बी, इधर रुक जाए, ठीक है, जब स्पिन करोगे तो हो सकता है यहाँ पर रुक जाए, तो कौन सा आउटकम आएगा सी, यदि स्पिन करोगे यहाँ रुक गया तो क्या आएगा डी, अगेन यहाँ रुक गया तो क्या आएगा ए, ए हम पहले ले चुके हैं तो ए को दो बार तो नहीं लिखोगे, तो क्या लिखोगे, टोटल आउटकम्स क्या क्या आएंगे, तो ये आउटकम्स आ सकते हैं ए बी सी और डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकेंड पार्ट, टॉसिंग टू कॉइंस टुगेदर, जब दो कॉइंस को एक साथ उछालते हो तो क्या क्या आने के चांसेस है, वो मैंने अभी आपको बताया था, दो कॉइंस मतलब बेटा फॉर एग्जांपल टू कॉइंस है आपके पास, ये क्या है टू कॉइंस है, और इन टू कॉइंस को आप क्या करते हो, एक साथ उछालते हो, ठीक है, एक साथ उछालोगे तो हो सकता है कि दोनों के ऊपर क्या आ जाए, हेड आ जाए, क्योंकि टू ही साइड्स होती है कॉइंस की, वन साइड हेड एंड वन साइड इज टेल, दोनों को साथ उछालोगे तो हो सकता है दोनों के ऊपर क्या आ जाए, हेड आ जाए, या फिर हो सकता है दोनों के ऊपर, वन के ऊपर हेड आ जाए और वन के ऊपर टेल आ जाए, या फिर वन के ऊपर टेल आ जाए, सेकंड के ऊपर हेड आ जाए, और लास्ट चांस क्या हो सकता है कि दोनों के ऊपर क्या आ जाए, टेल आ जाए, ठीक है। तो ये क्या हो सकते हैं, उसके आउटकम्स हो सकते हैं, ठीक है, आउटकम्स मीन्स कौन कौन से चांस हो सकते हैं आने के, क्या क्या चांसेस हो सकते हैं आने के, ठीक है। तो देखो जब दोनों कॉइन्स को, दो कॉइन है आपके पास और दोनों को साथ उछाल रहे हो, ठीक है, तो दोनों कॉइन्स के ऊपर क्या क्या आउटकम्स हो सकते हैं, तो आउटकम्स होंगे, ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर है बेटा, यू कैन राइट आउटकम्स, आउटकम्स विल बी योर इक्वल टू, यू कैन से ए बी सी डी, और सेकेंड क्वेश्चन के आउटकम्स क्या होंगे, जब दोनों को साथ उछालोगे तो आउटकम्स इक्वल टू, कौन कौन से आउटकम्स होंगे, दो कॉइन एक साथ उछालोगे तो दोनों के ऊपर हेड आ जाए फर्स्ट आउटकम, सेकेंड आउटकम फर्स्ट पे हेड आए सेकेंड पे टेल आए, थर्ड आउटकम फर्स्ट पे टेल सेकेंड पे हेड, लास्ट आउटकम हो सकता है कि दोनों के ऊपर टेल आ जाए, ठीक है। तो कौन कौन से आउटकम्स हो सकते हैं, ये आउटकम्स हो सकते हैं, हो सकता है कि दोनों के ऊपर, अच्छा विजिबल नहीं है, ठीक है, ऊपर लिख लीजिए बेटा, ओके, जब दोनों कॉइन्स को साथ उछालते हो तो क्या क्या आउटकम्स हो सकते हैं, सो आउटकम्स हो सकते हैं जब दोनों को साथ उछालोगे कि दोनों के ऊपर हेड आ जाए, ओके, वन हेड सेकंड टेल, वन फर्स्ट पे टेल आ जाए सेकंड पे हेड आ जाए, दो कॉइन है ना दोनों को साथ उछाल रहे हो तो दोनों के ऊपर हेड भी आ सकते हैं, दोनों के ऊपर टेल भी आ सकते हैं, एक पे हेड एक पे टेल, फर्स्ट मतलब आपने अज्यूम कर लिया कि फर्स्ट पे हेड आया तो सेकंड पे टेल आ सकता है, फर्स्ट पे टेल हो सकता है सेकंड पे हेड हो सकता है, तो फर्स्ट आउटकम होगा है दोनों हेड सेकंड, फर्स्ट पे हेड सेकंड पे टेल, थर्ड वन टेल फर्स्ट पे टेल सेकंड पे हेड, एंड लास्ट वन क्या हो सकता है कि दोनों कॉइंस के ऊपर टेल आ जाए, ठीक है। तो ये आउटकम्स हो सकते हैं जब आप टॉसिंग टू कॉइंस टुगेदर, ठीक है। सो दिस इज क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ओके बेटा, सो हाउ विल यू फाइंड आउट एनी आउटकम, सो आउटकम्स मीन्स किसी भी वैल्यू के, किसी भी इवेंट के क्या चांसेस हैं आने में, ठीक है, कौन कौन से इवेंट्स आ सकते हैं, क्या क्या चांसेस है। तो देखो जब स्पिनिंग फर्स्ट पार्ट इट इज गिवन लिस्ट द आउटकम्स यू कैन सी इन दिस एक्सपेरिमेंट, इधर आपको क्या करना है, आउटकम्स फाइंड आउट करने हैं। सो फर्स्ट वन स्पिनिंग अ व्हील इज गिवन इन योर क्वेश्चन, एंड दिस वन इज व्हील एंड व्हाट आर द आउटकम्स रिटन ऑन दैट, ए बी सी डी एंड ए इज रिटन टू टाइम्स, ओके, बट इट इज ऑल्सो वन आउटकम ना ए, ओके, इट इज रिटन ओनली टू टाइम्स व्हेन यू विल स्पिन द व्हील, सो इट कैन बी स्टॉप एट बी सी, इट कैन बी स्टॉप एट डी ऑल्सो, इट कैन बी स्टॉप एट ए ऑल्सो, ओके, एंड इट कैन बी स्टॉप अगेन हियर ऑल्सो, सो इट विल बी ऑल्सो ए, ओके, सो यू विल काउंट ओनली वन टाइम, ओके, सो
what will be the outcome? So outcomes will be only A, B, C or D. Clear? And when second part it is given, tossing two coins together. When you are tossing two coins together, so what will be the outcomes? So बेटा जब दोनों coins को साथ उछालोगे तो कौन कौन से outcomes हो सकते हैं? दोनों head हो सकते हैं, दोनों A one head one tail हो सकता है, one tail one head हो सकता है, या फिर दोनों के ऊपर tail हो सकता है. Clear? Now we will start our second question. Question number second. So question number second में क्या दिया है क्या? Question number second. Question number second. When a die is thrown, when a die is thrown, list the outcomes. List the outcomes of an event of getting first part a prime number, second part not a prime number, third one a number greater than five, number not greater than five. Clear? So question number second, what is given in question number second, beta? Okay, you can see in your book what is question number second. When a die is thrown, so list the outcomes of an event of getting a prime number, not a prime number, a number greater than 5, a number not greater than 5. Clear? So, सबसे पहले तो आपको क्या पता होना चाहिए इस क्वेश्चन में, प्राइम नंबर की डेफिनेशन क्या होती है. और वो मैं आपको जब क्लास स्टार्ट हुई थी, अपने स्कूल स्टार्ट हुए थे, तो बहुत बार मैंने आपको बताई थी, ठीक है, सारी डेफिनेशंस, ऑल द डेफिनेशंस, इवन ऑड प्राइम कंपोजिट, ऑल द डेफिनेशंस आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू. एंड फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू नो अबाउट द प्राइम नंबर एंड व्हाट इज द डाई, एंड व्हेन यू आर थ्रोइंग अ डाई, सो व्हाट आर द नंबर्स, व्हाट विल बी द चांस ऑफ कमिंग द नंबर्स, ओके, इवेंट ऑफ कमिंग ऑफ द नंबर्स. तो बेटा सबसे पहले तो जब डाई क्या होती है, डाई आपने सभी ने देखी होगी, ठीक है, देखना कभी भी, एक डाई जो होती है जिससे आप खेलते हो, आई थिंक सब गेम कुछ गेम्स भी खेलते हो, तो एक डाई के ऊपर कौन कौन से नंबर होते हैं, देखो सिक्स साइड्स होती हैं उसकी, और सिक्स साइड्स पे कौन कौन से नंबर बने होते हैं, एक पे होंगे 1 2 3 4 5 6 साइड्स होती है, 1 पे 1 बना होता है, 1 पे 2 3 4 5 6. तो एक डाई के ऊपर टोटल कितने आउटकम्स होते हैं, 6 आउटकम्स होते हैं, टोटल कितने आउटकम्स होंगे, 6 1 2 3 4 5 6. क्लियर? अब सबसे पहले फर्स्ट पार्ट क्या कह रहा है कि आउटकम्स निकालने हैं आपको प्राइम नंबर आने के, ठीक है, इन आउटकम्स में से प्राइम नंबर कौन से हैं, वो आउटकम्स बताने हैं आपको. तो सबसे पहले बेटा डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए, प्राइम नंबर की डेफिनेशन क्या होती है, ओके, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ प्राइम नंबर. सो प्राइम नंबर होते हैं द नंबर which have only two factors, one and itself only. So what is the definition of prime number? So first of all you have to know about the definition of prime number. Prime number are the numbers which have only टू फैक्टर्स, वन एंड इट सेल्फ ओनली, मतलब जिसका वन और खुद, ओके, वन और नंबर इट सेल्फ क्या हो, फैक्टर्स हो जिसके, ठीक है, इसका इसके फैक्टर्स कौन से हो, वन हो या फिर खुद वो नंबर खुद हो, वो ही क्या होते हैं, प्राइम नंबर होते हैं. उसके अलावा बचे हुए सारे नंबर क्या होंगे, नॉट द प्राइम और कंपोजिट नंबर, ठीक है. तो प्राइम नंबर बेटा वो नंबर होते हैं जिनके ओनली टू ही फैक्टर्स होते हैं, वन और इट सेल्फ ओनली, ओके, सो दीज आर कॉल्ड द प्राइम नंबर. तो इनमें से पहले तो टोटल नंबर कितने हैं, ओनली सिक्स हैं आपके पास, क्योंकि डाई में कितने नंबर होते हैं, सिक्स ही नंबर्स होते हैं,
1, 2, 3, 4, 5 and 6. अब आपको ये बताना है कि प्राइम नंबर कौन कौन से हैं, ओके, प्राइम नंबर वाले आउटकम्स बताने हैं। तो यहाँ प्राइम नंबर के लिए कौन कौन से आउटकम्स हो जाएंगे आपके पास, तो प्राइम नंबर्स के लिए आउटकम्स होंगे आपके पास जिनके ओनली टू ही फैक्टर्स हो, वन एंड इटसेल्फ ओनली, ओके। सो दीज आर द नंबर्स 1, 2, 3, 4, 5, 6, फ्रॉम हियर यू हैव टू फाइंड आउट द प्राइम नंबर। आफ्टर दैट इफ यू आर स्टार्टिंग फ्रॉम वन, सो वन यू विल नॉट इंक्लूड बिकॉज वन इज नाइदर प्राइम नॉर कंपोजिट नंबर। जो वन जो है फर्स्ट नंबर, आप बोल दोगे इसके भी मैम दो ही फैक्टर है, या तो वन खुद ही है, ओके, और वन है दूसरा, लेकिन वन बेटा सिविल में भी काउंट नहीं होता, ना ही प्राइम नंबर में ना ही कंपोजिट नंबर में। सो वन को आप क्या कर दोगे, लीव कर दोगे, वन इज नाइदर प्राइम नॉर कंपोजिट। आपको हमेशा याद रखना वन इज नाइदर प्राइम नॉर कंपोजिट नंबर। सो वन से इंक्लूड, वन को इंक्लूड नहीं करना है, वन से स्टार्ट नहीं करना है। नाउ यू विल स्टार्ट फ्रॉम द नंबर टू, नाउ यू हैव टू टेक द नंबर्स विच हैव ओनली टू फैक्टर्स। सो हियर यू कैन चेक टू, टू के कितने फैक्टर्स हैं, ओनली टू है, कौन कौन से बेटा, वन एंड द नंबर इटसेल्फ। थ्री के कौन कौन से फैक्टर है, वन एंड द नंबर इटसेल्फ थ्री। फोर के कौन कौन से फैक्टर है, वन भी है, फिर ये टू से भी डिवाइड हो जाता है, फिर ये फोर से भी हो जाता है, तो इसके तो थ्री फैक्टर्स हो गए। फाइव के कौन कौन से फैक्टर है, वन एंड फाइव, टू ओनली। और सिक्स के कौन कौन से हैं, वन भी है, टू से भी होता है, थ्री से भी डिवाइड होगा, सिक्स से भी होगा, तो सिक्स के तो कितने फैक्टर्स हो गए, चार फैक्टर्स। फोर के कितने फैक्टर्स हो गए, थ्री फैक्टर। उसके अलावा जो नंबर बच गए टू थ्री और फाइव, ये ऐसे नंबर हैं जिनके ओनली टू फैक्टर्स है, नंबर वन एंड द नंबर इटसेल्फ ओनली। तो कौन कौन से नंबर हो जाएंगे आउटकम्स में, जो प्राइम नंबर्स हैं, तो प्राइम नंबर्स होंगे आपके पास टू, वन को छोड़ दोगे, वन इज नाइदर प्राइम नॉर कंपोजिट, सो टू थ्री एंड फाइव, ओके, दीज थ्री नंबर्स आर प्राइम नंबर्स, क्लियर। टू थ्री एंड फाइव आर द प्राइम नंबर्स बिकॉज दीज नंबर्स हैव नॉट, these numbers have only two factors, one and itself only, two के only two factors है, one and two, three के भी two factors है, one and three, five के भी two factors है, one and five, so these are the prime numbers from all the outcomes, okay, and what are the outcomes when you are throwing a dice, so dice के कौन कौन से number आ सकते हैं, 1 to 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, clear, उनमें से आपको first part बताना है कि prime number कौन से होंगे, तो prime number कौन से होंगे बेटा, 2, 3 and 5, next one, note a prime number, okay, आउटकम्स। सो जो प्राइम नंबर्स नहीं है वो आपको लिखने हैं, तो 2, 3, 5 तो प्राइम है, उनके अलावा जो बच गए वो क्या है, नॉट अ प्राइम। सो 1 भी बच गया, 4 बच गया और 6 बच गया, ठीक है, 1, 4 and 6, ये क्या होंगे, नॉट अ प्राइम। जो प्राइम नहीं है वो नॉट अ प्राइम नंबर, सो प्राइम नहीं है वो क्या होंगे, नॉट अ प्राइम। सो प्राइम में कौन कौन से इंक्लूड कर चुके हो आप, 2, 3, 5 ऑलरेडी आप ले चुके हो, तो बच गए वो नंबर कौन से होंगे, नॉट अ प्राइम। सो कौन कौन से बच गए, 1, 4 और 6, सो दीज आर नॉट अ प्राइम नंबर। नेक्स्ट वन, अ नंबर ग्रेटर देन 5, ओके, आउटकम्स क्या है, अ नंबर ग्रेटर देन 5, सो ग्रेटर देन 5 मींस इन 5 में से नहीं, 5 से ज्यादा तो ऐसे तो बहुत सारे नंबर्स हो सकते हैं, 6, 7, 8, 9, 10, 100, 200, 1000 लाइक दैट, ओके, बट जो टोटल नंबर्स हैं, टोटल फेवरेबल, टोटल केसेस हैं, उनमें से मतलब डाई को ही तो उछाला गया है, तो डाई को उछालने पे आपके पास टोटल नंबर्स कौन कौन से हैं, ओनली 1 to 6, दीज आर द नंबर्स 1, 2, 3, 4, 5, 6, इन्हीं में से आपको फाइंड आउट करना है कि नंबर ग्रेटर देन 5, इनमें से ग्रेटर देन 5, 5 से बड़ा नंबर कौन सा है, तो 5 से बड़ा ओनली वन ही नंबर है, वो क्या है बेटा, 6, सो आउटकम्स क्या होगा आपके पास, ओनली 6, ठीक है। नेक्स्ट वन, नंबर नॉट ग्रेटर देन 5, वो वाले नंबर निकाल लें जो ग्रेटर देन 5 नहीं है, ओके, मतलब ग्रेटर देन 5 नहीं है, तो ग्रेटर देन 5 कौन सा नंबर है, ओनली 6, तो 6 के अलावा जो नंबर बच गए वो क्या होंगे, सारे नॉट ग्रेटर देन 5, मतलब जो 5 से बड़े नहीं है, सो 1 भी 5 से बड़ा नहीं है, 2 भी 5 से बड़ा नहीं है, 3 भी 5 से बड़ा नहीं है, 4 भी 5 से बड़ा नहीं है, और 5 भी 5 से बड़ा नहीं है। 5 क्या है, 5 के इक्वल है, ना कि बड़ा, ठीक है, 5 से बड़ा ओनली कौन सा है, 6, तो आपको वो वाले नंबर फाइंड आउट करने हैं जो नंबर नॉट ग्रेटर देन 5, जो नंबर 5 से बड़े नहीं है, ओके, सो नंबर्स विच आर नॉट ग्रेटर देन 5, सो दीज आर 1, 2, 3, 4 and 5, सो दिस इज योर क्वेश्चन नंबर सेकंड, ओके। सो हियर ऑल्सो यू हैव टू फाइंड आउट द आउटकम्स, सो आउटकम हाउ विल यू फाइंड आउट बेटा, अ प्राइम नंबर, नॉट अ प्राइम नंबर, नंबर ग्रेटर देन 5 एंड नंबर नॉट ग्रेटर देन 5, तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि डाई है, उस डाई में कौन कौन से आउटकम्स हो सकते हैं आने के। सो डाई में जब डाई को आप थ्रो करते हो, डाई में सिर्फ बेटा आप डाई को देखोगे, कभी भी आप डाई लेना, डाई को देखना, एक डाइस जो होती है उसमें
सिक्स नंबर्स होते हैं ओके, एक साइड पे सिक्स साइड्स होती हैं और सिक्स साइड्स पे अलग अलग नंबर्स होते हैं, एक पे वन होगा, एक पे टू थ्री फोर, एक पे फाइव और एक पर सिक्स, और टोटल कौन कौन से नंबर होते हैं, वन टू सिक्स होते हैं, ठीक है, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, क्लियर। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड, क्वेश्चन नंबर थर्ड, फाइंड द फर्स्ट पार्ट प्रोबेबिलिटी, फाइंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ पॉइंटर स्टॉपिंग ऑन डी इन क्वेश्चन वन, बी पार्ट प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग एन ए फ्रॉम अ वेल शफल्ड गैप ओ 52 कार्ड्स एंड थर्ड पार्ट इज प्रोबेबिलिटी ओ गेटिंग अ रेड एप्पल, फॉर दिस वट इज गिवन, अ सर्कल इज गिवन एंड इन दिस सर्कल टोटल सेवन सर्कल आर गिवन, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, एंड इन दीज सर्कल्स इट इज रिटन जी फॉर ग्रेप्स, ओके दिस वन इज ग्रेप्स, जी आर आर नॉट जी फॉर ग्रेप्स, ओके हियर इट इज रिटन रेड एप्पल, ओके सो दीज आर ग्रीन एप्पल, इज आर आर जी आर एंड दिस वन इज जी, क्लियर। सो हियर यू हैव टू फाइंड आउट एंड इन प्रोबेबिलिटी ऑफ पॉइंटर स्टॉपिंग ऑन डी इन क्वेश्चन नंबर वन, सो क्वेश्चन नंबर वन का ग्राफ क्या है बेटा, इट इज गिवन लाइक दैट ए बी सी डी ए, और ये किसके ऊपर स्टॉप हो रहा है, डी पॉइंट के ऊपर, ठीक है, लाइक दैट। सो क्वेश्चन नंबर थर्ड, वट इज गिवन इन क्वेश्चन नंबर थर्ड, सो क्वेश्चन नंबर थर्ड इज गिवन फाइंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ पॉइंटर स्टॉपिंग ऑन डी इन क्वेश्चन नंबर वन फर्स्ट पार्ट, ओके एंड सेकेंड वन इट इज गिवन प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग एन एस फ्रॉम अ वेल शफल्ड एक ऑफ 52 कार्ड्स एंड थर्ड वन इज प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग अ रेड एप्पल, हियर वन डायग्राम इज गिवन, यू कैन सी इन योर बुक, वन सर्कल इज गिवन, इन द सर्कल सेवन ऑल सर्कल्स आर गिवन एंड इन दीज सर्कल्स इट इज रिटर्न जी फॉर ग्रीन एप्पल, आर फॉर रेड एप्पल, जी फॉर ग्रीन एप्पल, आर फॉर रेड एप्पल, लाइक दैट। सो हियर यू हैव टू फाइंड आउट द प्रोबेबिलिटी बेटा, ओके हियर यू हैव टू फाइंड आउट द प्रोबेबिलिटी नॉट द आउटकम। सो प्रोबेबिलिटी के लिए क्या बताया था मैंने फॉर्मूला, प्रोबेबिलिटी आप निकालोगे नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स डिवाइड बाई टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स, इसका मतलब आपको टोटल आउटकम्स भी पता होना चाहिए और फेवरेबल आउटकम्स मीन्स जो पॉसिबल आउटकम्स कौन कौन से हैं, फेवरेबल केसेस कौन से हैं या पॉसिबल केसेस कौन से हैं वो भी आपको पता होना चाहिए, तो जो पॉसिबल केसेस हैं उनको टोटल से डिवाइड कर दोगे तो आपको क्या पता लग जाएगा, प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट कर लोगे, ठीक है। सो फर्स्ट वन ए पार्ट बेटा, ए पार्ट की क्या होगी प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी को मैं पी से डिनोट कर रही हूँ, पी फॉर प्रोबेबिलिटी शॉर्ट फॉर्म में लिख रही हूँ, पी फॉर प्रोबेबिलिटी, सो प्रोबेबिलिटी विल बी इक्वल टू, देखो किसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है आपको, प्रोबेबिलिटी ऑफ पॉइंटर स्टॉपिंग ऑन डी इन क्वेश्चन नंबर वन, डी के ऊपर पॉइंटर स्टॉप हो, पॉइंटर मतलब मार्क, जो मार्क है जब आप स्पिन को व्हील को स्पिन करोगे तो किसी न किसी के ऊपर स्टॉप होगा, तो ए पे भी स्टॉप हो सकता है, बी पर भी हो सकता है, सी पर भी, डी पर भी, अगेन ए पर भी, ठीक है, किसी पे किसी भी नंबर पे किसी भी अल्फाबेट पे स्टॉप हो सकता है बेटा, इसमें पूछ रहा है कि डी पे स्टॉप होने की क्या प्रोबेबिलिटी है, सो डी पे हो सकता है डी पे स्टॉप हो, ठीक है, तो क्या हो सकती है, डी कितनी बार लिखा हुआ है यहाँ पर, ओनली वन टाइम, ओके वन टाइम लिखा हुआ है, तो डी पे स्टॉप होने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, सो नंबर ऑफ फेवरेबल केसेस फर्स्ट यू विल राइट लाइक दैट, ओके यू विल फाइंड आउट द आंसर्स लाइक दैट इन ए क्वेश्चन ए पार्ट, ओके बेटा इसका मैं डायग्राम यहाँ पर बना देती हूँ, ठीक है, इसका डायग्राम यहाँ पर बना देती हूँ, ठीक है, वन टू थ्री फोर
4, 5, 6, 7 ओके. तो आप देख लेना कहाँ का ग्रीन और रेड है. सो सेकंड, थर्ड, फोर्थ एंड सिक्स. ओके, सेकंड, थर्ड, फोर्थ एंड सिक्स. बट क्या है जी, ठीक है. सो बेटा स्पिनिंग अ व्हील. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ए पार्ट हाउ विल यू सॉल्व. सो फर्स्ट यू विल फाइंड आउट द नंबर ऑफ फेवरेबल केसेस और पॉसिबल केसेस. ओके, नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स. जब आप व्हील को स्पिन कर रहे हो तो पॉसिबल क्या आउटकम्स हो सकता है. जब आप स्पिन को व्हील को स्पिन करोगे तो आपको बताना है कि पॉइंटर स्टॉपिंग ऑन डी, डी के ऊपर स्टॉप होने के क्या चांसेस है, क्या केस होगा. ठीक है, तो डी के ऊपर स्टॉप होने के लिए डी ओनली वन टाइम है तो वन टाइम ही होगा. तो टोटल नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स क्या होंगे, वन. एंड टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स, टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स. सो बेटा टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स क्या होंगे, सो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स होंगे, टोटल कितनी बार है बेटा, देखो कितने हाउ मेनी बॉक्सेस आर देयर. सो फर्स्ट पे ए पे स्टॉप हो सकता है, सेकंड बी पे, फिर सी पे, डी पे, अगेन ए पे. सो टोटल कितने आउटकम्स है, 1, 2, 3, 4, 5. सो टोटल कितने हैं, 5, और पॉसिबल कितने हैं, 1. सो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी यहाँ पर आपकी, प्रोबेबिलिटी पी आर ओ बी ए बी. तो प्रोबेबिलिटी होगी आपकी नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स divide by total number of outcomes. Okay, this one formula I have already told you. Okay, before starting the exercise I have told you one formula, how will you find out the probability. So number of total number of possible outcomes divided by total number of outcomes. So possible outcomes कौन से हैं बेटा, possible outcome only one ही है, क्योंकि इसमें कह रहा है कि possible outcome के लिए probability उसकी निकालनी है जो pointer जो है D के ऊपर stop हो जाए. तो D only one time है, तो D पे stop होने की probability क्या होगी, only one. और टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स क्या होंगे कि टोटल जब व्हील को स्पिन करोगे, ओके, तो क्या क्या आउटकम्स हो सकते हैं. ये ए के ऊपर स्ट्रोक हो सकता है, बी के ऊपर भी स्ट्रोक हो सकता है, सी के ऊपर भी स्ट्रोक हो सकता है, डी के ऊपर भी. एंड वन मोर टाइम ए इज गिवन, सो ए के ऊपर अगेन स्ट्रोक हो सकता है. सो टोटल दो आउटकम्स कितने हैं, 1, 2, 3, 4, 5. सो ऑल द फाइव आउटकम्स, कोई भी फाइव में से कोई भी आउटकम्स हो सकते हैं. तो टोटल तो फाइव हैं. और पॉसिबल कितने हैं, पॉसिबल सिर्फ वही होगा जिसकी प्रोबेबिलिटी पूछ रहे हैं. तो प्रोबेबिलिटी किसकी पूछ रहे हैं कि स्टॉपिंग एंड डी, डी के ऊपर स्टॉप होने की क्या प्रोबेबिलिटी है. तो डी के ऊपर ओनली वन टाइम स्टॉप हो सकता है, तो वन, तो टोटल वन तो क्या होगा, पॉसिबल आउटकम होगा. और टोटल कितने होंगे, फाइव आउटकम्स होंगे. ठीक है, तो आपको प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए दोनों आउटकम्स पता होना चाहिए, फेवरेबल और पॉसिबल भी. फेवरेबल बोल सकते हो या पॉसिबल बोल सकते हो. ठीक है, पॉसिबल आउटकम्स एंड टोटल आउटकम्स. सो प्रोबेबिलिटी क्या होगी बेटा, फेवरेबल अपॉन पॉसिबल. ठीक है, तो ये आपकी फर्स्ट पॉइंट हो गया, फर्स्ट क्वेश्चन. नाउ सेकंड क्या गिवन है, सेकंड में क्या गिवन है बेटा, सेकंड वन, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग एन एस फ्रॉम ए वेल शफल्ड डेक ऑफ 52 कार्ड्स. आपने ताश खेले हो कभी, ठीक है. कार्ड्स का मतलब ताश, ताश कितने होते हैं, 52 पत्ते होते हैं ताश में. उन 52 में से आपको पता ही होगा कौन सा क्या होता है, कितने कलर्स, कौन कौन से कलर होते हैं. रेड और ब्लैक दो ही कलर होते हैं, उसमें से 26 कार्ड तो क्या होते हैं, ब्लैक कलर के होते हैं, और 26 कार्ड क्या होंगे, रेड कलर के होते हैं. ठीक है, टोटल कितने कार्ड्स होते हैं, ताश, ताश के पत्ते. कार्ड्स का मतलब होता है ताश के पत्ते. ताश के पत्ते जो होते हैं टोटल कितने होते हैं, 52. ओके, 52 पत्ते होते हैं, और 52 में से आधे क्या होंगे, रेड कलर के होते हैं, लाल रंग के, और आधे क्या होते हैं, ब्लैक कलर के होते हैं. ठीक है, उनमें से 26 को ब्लैक कलर के होंगे, और 26 क्या होंगे, रेड कलर के होंगे. फिर उसके बाद काउंटिंग होती है, तो काउंटिंग कैसे होती है, ऐसे, वन के क्या होंगे, 4 पत्ते, 2 के कितने होंगे, 4, 3 के 4, 5 के 4, 6 के 4, 7, 8, 9, फिर उसके बाद क्या आता है, 9 के बाद 10, ओके, ऐसे करके क्या होंगे, सारे पत्ते होते हैं. ठीक है, उसके बाद देखो इसमें क्या क्या होते हैं, चार, किस किस टाइप के पत्ते होंगे, चार, एक तो देखो इस टाइप का बना होगा, हर टाइप का, एक डायमंड टाइप का होता है, थर्ड, एक ऐसे करके कुछ बना होता है, स्प्रेड बोलते हैं. ठीक है, ये एक स्प्रेड होता है, स्प्रेड तो इस टाइप का होता है जिसको हुकुम बोलते हो आप. ठीक है, हुकुम का इक्का, चिड़ी का इक्का, ठीक है, डायमंड का और हर्ट का. तो ये चार टाइप के कॉइंस होते हैं, ठीक है, सॉरी कार्ड्स होते हैं चार टाइप्स के. एक तो हर टाइप का होता है, एक डायमंड के टाइप का होता है, एक इसको क्या बोलते हैं, तो है पता नहीं, आप सर्च करके देखना, इसको स्प्रेड बोलते हैं, हुकुम, चिड़ी, ईट और पान. ठीक है, चार टाइप के होते हैं आपके पास कोई भी.
अब चार में से आपको इसमें देखो क्या निकालना है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग एन एस, एस का मतलब होता है इक्का, ओके, एस का मतलब क्या होता है आपके पास इक्का होता है एस, तो इक्का आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी टोटल 52 कार्ड में से, आपको यहाँ पे सिर्फ ये फाइंड आउट करना है कि इक्का, एस का मतलब होता है इक्का, कि जो आपके ताश के पत्ते होते हैं उनमें से इक्का जो है वो आने की क्या प्रोबेबिलिटी है टोटल 52 कार्ड्स में से। तो इक्का जो होता है बेटा, इक्के भी कितने होंगे, सब सारे कोई मतलब जो सारे नंबर्स होते हैं वो क्या होते हैं चार चार टाइप के होते हैं, तो इक्के भी कितने होंगे, चार इक्के होंगे टोटल, एक चिड़ी का होगा, एक पान का होगा, एक ईट का होगा, एक हुकुम का होगा, ठीक है, तो चार टाइप के इक्के होंगे, तो टोटल कितने इक्के होंगे आपके पास, टोटल जब आपने कार्ड्स लेना ताश लेना उनमें जब देखोगे तो ओनली चार ही इक्के मिलेंगे आपको चारों टाइप के, ठीक है, तो टोटल कितने इक्के होंगे, चार इक्के होंगे, और चार इक्के में से आपको टोटल कितने हैं 52 है, तो आपको क्या करनी है प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करनी है। सो प्रोबेबिलिटी के लिए सबसे पहले आप लिखोगे नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स, सो पॉसिबल आउटकम्स कौन से होंगे, पॉसिबल मतलब जिनकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है आपको, तो यहाँ प्रोबेबिलिटी किसकी निकालनी है इक्को की, तो टोटल कितने इक्के हैं ताश के पत्तों में, टोटल चार इक्के हैं चारों टाइप्स के, ठीक है, और टोटल उसके बाद क्या निकालोगे टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स, सो टोटल कौन से होंगे बेटा टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स, टोटल कितने हैं, टोटल कितने पत्ते हैं, टोटल का मतलब कितने ताश के पत्ते होते हैं, तो ताश के पत्ते होते हैं 52, ठीक है, सो टोटल कितने होंगे 52। अब आपको क्या करना है प्रोबेबिलिटी निकालनी है, तो प्रोबेबिलिटी के लिए क्या निकालोगे फॉर्मूला लगाओगे नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स डिवाइड बाई टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स, सो फेवरेबल तो आपके पास चार है और टोटल कितने हैं 52, सो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी 4/52। अब इसको आप कैंसिल भी कर सकते हो, सो 4 × 4 एंड 13 × 4 = 52, सो 1/13 शॉर्ट फॉर्म में स्मॉलेस्ट मतलब इसको सिंप्लीफाई करके आप शॉर्टेस्ट फॉर्म में लिख सकते हो, ये होगी 4 से जब कैंसिल आउट करोगे सो 4 × 4 एंड 13 × 4 = 52, सो 1/13 भी लिख सकते हो, 4/52 भी लिख सकते हो। सो बेटा ताश के बारे में आपको मुझे लगता है सभी को पता ही होगा, और जिसको भी नहीं पता है गर्ल्स में बॉयज में तो लगभग सभी को पता ही होता है, गर्ल्स में भी लगभग सबको पता होता है, अगर किसी को नहीं पता है तो एक ताश की गड्डी लेना और मतलब किसी के पास मिल जाएगी आपके आसपास, ठीक है, और उसमें देखना सारे टाइप्स के कौन कौन से टाइप्स के कार्ड्स होते हैं, टोटल कितने होते हैं, टोटल में से कौन से ब्लैक कलर के होते हैं, कौन से रेड कलर, 26 ब्लैक होते हैं, 26 रेड होते हैं, उसमें किस किस टाइप्स के होते हैं, चार टाइप के होते हैं चिड़ी पान ईटू गम, और आप उसको देख लेना, एस का मतलब होता है इक्का होता है, तो इक्के कितने होंगे चार ही होंगे चारों टाइप्स के, तो इक्के निकालने की आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी थी यहाँ पर, तो इक्के कितने हैं टोटल चार हैं, तो टोटल कार्ड्स कितने होंगे 52, सो 4/52 क्या हो जाएगा आपका आंसर 1/13। क्लियर है सभी को? अब देखो लास्ट वन, एक और पार्ट बचा है इसका, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग अ रेड एप्पल, ओके, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग अ रेड एप्पल, रेड एप्पल निकालने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी थर्ड वन में, सो थर्ड वन का डायग्राम ऑलरेडी गिवन है क्वेश्चन में, देखो ये वाला एक सर्कल गिवन है, इस सर्कल के अंदर 7 स्मॉल सर्कल्स हैं, तो 7 स्मॉल सर्कल्स में से देखो 1, 2, 3 7 स्मॉल सर्कल में से 1, 2, 3, 4 4 के ऊपर तो क्या है रेड, रेड कलर के आर लिखा हुआ है, तो आर का मतलब रेड एप्पल, और 3 के ऊपर क्या लिखा है जी, जी का मतलब होता है ग्रीन एप्पल, तो आपको क्या निकालनी है पहले नंबर ऑफ फेवरेबल केसेस और नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स, नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स और पॉसिबल आउटकम्स कितने होंगे, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग अ रेड एप्पल, जो प्रोबेबिलिटी आपको निकालनी है वो पॉसिबल आउटकम्स होंगे, तो किसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है रेड एप्पल की निकालनी है, तो रेड एप्पल कितने हैं, सो 1, 2, 3, 4, सो टोटल तो क्या होंगे सॉरी पॉसिबल तो क्या होंगे 4, और टोटल आउटकम्स क्या होंगे टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स, सो टोटल कितने होंगे बेटा टोटल देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, क्योंकि 3 तो कौन से है ग्रीन एप्पल है और 4 क्या है रेड एप्पल है, तो टोटल कितने एप्पल है 7 एप्पल्स है, ठीक है, उसके बाद क्या निकालना है आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है, तो प्रोबेबिलिटी क्या होगा नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स डिवाइड बाय टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स, सो 4/7। क्लियर है? सो लाइक दैट यू हैव टू डू द क्वेश्चंस ऑफ टू फाइंड आउट द आउटकम्स, टू फाइंड आउट द प्रोबेबिलिटी, हाउ विल यू फाइंड आउट द प्रोबेबिलिटी ऑफ द इवेंट, हाउ विल यू फाइंड आउट द आउटकम्स ऑफ एनी इवेंट, एनी क्वेश्चंस, ओके, सो वी हैव डन 3 क्वेश्चंस, लाइक दैट यू हैव टू डू द प्रैक्टिस ऑफ क्वेश्चंस ऑल्सो, ओके, 4 एंड 5 जो अभी गिवन आपकी बुक्स में, ठीक है।